ये लीजिए, मैं अभी आपके लिए रुमाल लेकर आती हूँ। रहने दो, I'm faster than you. आप रहने दीजिए। देखो आपको कितनी सर्दी हो गई है, हर रोज इतनी ठंडी में आप लेट आएंगे तो और क्या होगा, यही होगा ना। देखा, कल रात आप देर से आए, इसी वजह से मेरा फैंसी ड्रेस कंपटीशन भी मिस हो गया। अरे बाबा, उसी बात पर कल रात को तुमने मुझे कितना डांटा था। और वैसे भी ये सर्दी मुझे देर से आने की वजह से नहीं, बल्कि आइसक्रीम की वजह से हुई। आइसक्रीम? आइसक्रीम? नहीं, आइस कोल्ड। मेरा मतलब है आइस कोल्ड। मेरी कार का एसी इतना स्ट्रॉन्ग है, कार को बहुत ठंडा कर देता है, इसी वजह से मुझे सर्दी हुई। हर्ष, बात तो वही हुई ना, अगर आप जल्दी घर आओगे तो एसी से जल्दी बाहर निकलोगे और आपकी सेहत एकदम फिट रहेगी। बिल्कुल डॉक्टर, चलो। हाँ जी।